السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم علم معاوية الكتاب والحساب وقه العذاب اللهم اجعله هاديا مهديا واهد به او كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد زمین محترم ہمارا یہ درس کا سلسلہ رمضان المبارک سے پہلے تاریخ اسلام کے متعلق چل رہا ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کا مختصر ذکر کرنے کے بعد خلفائے راشدین کی سیرت بیان کی گئی تھی اور خصوصی طور پر جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے بارے میں عام ہمارے معاشرے کے اندر غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں ان کی اصلاح کی کوشش کی گئی بیان کیا گیا ہے اور پھر یہ ہمارا سلسلہ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد جو سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ ان کے دور خلافت تک یہ پہنچا تھا کیونکہ یزید جو کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا ہے اس کے بارے میں امت کے اندر بہت ساری باتیں پھیلی ہوئی ہیں پائی جاتی ہیں جس کا تذکرہ آگے آئے گا لیکن اس یزید کی وجہ سے لوگ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی بد زبانی بد کلامی کا شکار ہیں تو ضروری ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام و مرتبہ ان کے فضائل اور ان کا جو دور خلافت ہے اس کو ذکر کیا جائے اس موضوع کو بیان کرنے کی دو وجوہات ہیں ایک وجہ تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں عمومی طور پر جو ذرائع ابلاغ ہیں میڈیا ہے اس میں جو لوگ بیٹھ کر گفتگو کرتے ہیں وہ ان اسلام کے عظیم ہستیوں پر طعن و تشنیع کرتے ہیں اعتراضات کرتے ہیں اور ان کے اعتراضات صرف یک طرفہ سن کر ہمارے بہت سارے نوجوان مسلمان وہ بہک جاتے ہیں اور اسی طرح سوشل میڈیا ہے سوشل میڈیا پر بھی بے بنیاد باتیں ان کو پھیلا کر اسلام کے ان عظیم ہستیوں کے بارے میں ان کو بدگمان کیا جاتا ہے تیسری بات کہ ہمارے ہاں جو اردو میں لٹریچر ہے تاریخ کے متعلق وہ کوئی مستند نہیں ہے اور یہاں پر ایک نقطہ سمجھ لیجئے کہ جو تحقیق صحیح اور ضعیف کی حدیث کے میدان میں پائی جاتی ہے وہ تاریخ اسلام کے اندر نہیں ہے تاریخ مرتب کرنے والوں میں بہت سارے رافضی ہیں اور تاریخ کے اندر ہر طرح کی بات جو ہے اس کو ذکر کیا گیا ہے کیونکہ اس میں سند نہیں ہے حدیث کی جو بات ہے اس کی جو خصوصیت ہے کہ وہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک بیان کرنے والے لوگ کون ہیں جس کو سلسلہ سند کہتے ہیں وہ محفوظ ہے اور اس میں ہر شخص جو ہے اس کے بارے میں معلوم ہے اور جس کے بارے میں معلوم نہیں ہے اس کی حدیث کو لیا نہیں گیا اس لیے حدیث کے اندر جو صحیح اور ضعیف کا معیار ہے
वो बहुत आला है। और तारीख के अंदर जो है वो बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो बगैर सनद के भी जिक्र की गई हैं, और उनके सही या गलत होने के बारे में कोई तहकीक नहीं है। इसलिए तारीख के मुतल्लक जब कोई बात जिक्र की जाती है तो उसके बारे में ये नुक्ता जहन में होना चाहिए कि इसके अथेंटिक होने की वो अथॉरिटी नहीं है जो हदीस के अथेंटिक होने की है। ये नुक्ता याद रख लीजिए। इसलिए तारीख में कही गई बातें बहुत सारी ऐसी भी हैं जिनमें इख्तिलाफ पाया जाता है, और बाज़ मुअर्रखीन ने उनको साबित करने की कोशिश की है, बाद में उनकी नफी करने की कोशिश की है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ये मुसलमानों के खलीफा मुकर्रर हुए। इनकी खिलाफत अगरचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी सही नस साबित नहीं थी, लेकिन इजमाए उम्मत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार फरामीन से इशारे मिलते थे आपकी खिलाफत के, आपके नियाबत के। अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु के बाद उन्होंने खुद अपनी जिंदगी में उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु को खलीफा मुकर्रर कर दिया था। उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बाद 6-7 आदमियों की कमेटी बनाई मजलिस शूरा के अपने मशवरे के साथ, ये जिसको अमीर खलीफा मुकर्रर कर ले वो खलीफा होगा। इस तरह इस शूरा के मशवरे से सैयदना उस्मान बिन अफान रदी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा मुंतखब हुए। उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु के मुतल्लक हम तफसील से बयान कर आए हैं कि वो फितरी तौर पर नरम मिजाज आदमी थे, और उनकी इस नरम मिजाजी की वजह से ही मुनाफिकीन को उनके दौर में यह मौका मिला कि उन्होंने मुसलमानों को आपस में, मुसलमानों के इत्तेहाद को, मुसलमानों को पारा पर्रा करने की कोशिश की, और जिसके नतीजे में सैयदना उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत रूनुमा हुई। हजरत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का इस्लाम की तारीख के अंदर यह ऐसा अलमनाक वाक्या है कि यहां से मुसलमानों के अंदर इख्तिलाफ रूनुमा हुआ है। इससे पहले मुसलमान एक जमात थे, कोई इख्तिलाफ नहीं था। यहां से जो है वो फिर बाद में उस्मानी और अलवी ये दो ग्रुह बन गए, और सैयदना उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु के किसास के लिए मुसलमानों में से दो जमातें खड़ी हुई। एक की क़यादत सैयदा आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने की, जो कि जंगे जमल की सूरत में पेश आई, और दूसरे अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हो थे कि उन्होंने किसास उस्मान के लिए खड़े हुए और अली रदी अल्लाह ताला अन्हो से मुतालबा किया, जिसके नतीजे में जंगे सिफीन पेश आई। और जंगे सिफीन के अंदर एक ऐसा वाकया पेश आया कि जो मुसलमानों की आपस में सुलह पर मुंतज हुआ, और इस सुलह के नतीजे में एक तीसरा फिरका निकला जो कि ख्वारिज का फिरका निकलता है, उसने इस सुलह को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। और इनकार करने के बाद उन्होंने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु भी, अमीर मुआविया भी और अमर बिन आस जो कि इस सुलह के सरकर्दा लोग थे, इनका खात्मा करने का प्लान बनाया, जिसमें वो काफी हद तक कामयाब हुए कि उन्होंने एक ही रात तीनों का खात्मा करने के लिए प्लान बनाया, जिसमें सैयदना मुआविया, अमर बिन आस इन पर भी हमला किया गया और अली रदी अल्लाह ताला अन्हु पर भी हमला किया गया। अमीर मुआविया जख्मी हुए लेकिन बच गए। अमर बिन आस इत्तफाक से उस दिन नमाज पढ़ाने के लिए नहीं आए थे, जो शख्स उनकी जगह नमाज पढ़ाने के लिए आया था वह शहीद हो गया। इसी तरह सैयदना अली रदी अल्लाह ताला अन्हो इन ख्वारजियों के हमले में जख्मी हुए और जाम शहादत नोश कर गए। यहां से फिर हजरत हसन रदी अल्लाह ताला अन्हो, वो अली रदी अल्लाह ताला अन्हो के बाद खलीफा नामजद हुए, लेकिन हालात के पेशे नजर वो ज्यादा देर इस मनसब पर नहीं रहे। उन्होंने खुद ही जब हालात देखे कि हमारे हक में नहीं है, तो अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के हक में वो दस्तबरदार होकर खिलाफत उनको सौंप दी। और यहां से अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो मुसलमानों के मुत्तफिक खलीफा नामजद हो गए, और 19 साल तक मुसलमानों के खलीफा रहे हैं सैयदना मुआविया बिन अबी सुफियान रदी अल्लाह ताला अन्हु। गुज़श्ता दुरूस में मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में हमने और उनके दौरे खिलाफत के बारे में कुछ जिक्र किया था। कुछ बातें मुमकिन है रिपीट भी हों,
لیکن چونکہ پیچھے موضوع کے ساتھ ربط ہمارا تعلق جو ہے وہ قائم ہو جائے تو اس لیے ہم امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اس موضوع کو دوبارہ شروع کرتے ہیں۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا تعارف، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان قریش سے ہیں اور آپ کے ساتھ پانچویں پشت پر جا کر نسب مل جاتا ہے۔ معاویہ بن ابی سفیان، ابو سفیان، یہ کنیت مشہور ہے ان کا نام صخر ہے، معاویہ بن صخر بن حرب بن عبد شمس بن عبد مناف۔ یہ عبد مناف میں جا کر جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں ایک ہی لڑی، ایک ہی نسل میں شامل ہو جاتے ہیں۔ اور عبد شمس جو ہے اس کا لقب بنو امیہ ہے، یہ بنو امیہ کے نام سے مشہور ہیں۔ اسلام سے پہلے جو قریش کی مختلف شاخیں تھیں ان کی ذمہ داریاں بھی مختلف تھیں۔ جو بنو ہاشم تھے یہ بیت اللہ کے متولی تھے اور بنی امیہ جو ہے ان کے ہاتھ حکومت تھی، حکومت فوج وہ ان کے ہاتھ میں تھی، سرداری ان کے پاس تھی۔ اور یہی وجہ ہے کہ اسی خاندانی سرداری اور فوج اور حکومت، اس پر اس خاندان کے اکثر و بیشتر لوگ عہدوں پر برجمان رہے ہیں، اسلام سے پہلے بھی اور اسلام کے بعد بھی وہ ایک خاندانی طور پر جو صلاحیتیں ہوتی ہیں وہ ان کے اندر موجود تھی۔ اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ مکے کے ان 17 افراد میں سے ہیں جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے، جو پڑھے لکھے لوگ تھے۔ ابو جہل یہ مکے والوں کی طرف سے سردار تھا، جنگ بدر میں اس کے مارے جانے کے بعد مکہ والوں نے ابو سفیان کو سرداری سونپ دی، اور ابو سفیان جو ہے یہ بھی عرب کے ان فہم و فراست والے لوگوں میں سے تھا جن کا عرب کے ہاں چرچا تھا کہ یہ ذہین اور فہم و فراست والا شخص ہے، اور یہ اس کی فہم و فراست ہی کا نتیجہ تھا کہ بدر کے موقع پر جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کے اس قافلے کو روکنے کی کوشش کی تو یہ سمجھداری کے ساتھ راستہ بدل کر جو ہے وہ مسلمانوں کے ہاتھ نہیں آئے اور نکل گئے۔ اس کے بعد جو مسلمانوں کے ساتھ لڑائیاں ہوئی ہیں ان میں مکہ والوں کی طرف سے یہ ابو سفیان ان کا کمانڈر رہا ہے، یہ ان کا سردار رہا ہے۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے 5 سال قبل پیدا ہوئے ہیں۔ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ سے ہجرت کیا اس وقت ان کی عمر 18 برس تھی۔ اسلام کے متعلق امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں 2 باتیں ذکر کی جاتی ہیں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ انہوں نے اسلام ہجرت کے بعد، جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کر کے مدینہ آگے تھے، اسلام قبول کر لیا تھا لیکن اس کا اظہار نہیں کیا تھا۔ خود اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ میرے دل میں اسلام جو ہے وہ داخل ہو چکا تھا لیکن میری والدہ نے کہا تھا کہ اگر تو نے محمد کی بات مانی، اس کے ساتھ ملا تو پھر ہمارے ساتھ تیرا تعلق نہیں ہوگا اور ہم ہر طرح سے تیری مالی معاملت ختم کر دیں گے۔ جب ہم غزوات کی طرف دیکھتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مکہ والوں سے لڑائیاں ہوئی ہیں ان میں کہیں بھی معاویہ کا ذکر نہیں ملتا کہ کسی بھی جنگ میں معاویہ جو ہے وہ مسلمانوں سے لڑائی کرنے کے لیے آئے ہوں۔ حالانکہ لڑائیوں کے اعتبار سے یا جو جنگی مہارت ہوتی ہے اس میں معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ سر فہرست ہیں، بعد کے جو واقعات ہیں ان سے پتہ چلتا ہے، لیکن ان کا مسلمانوں کے خلاف لڑائی کرنے کے لیے نہ آنا، نہ جنگ بدر میں، نہ احد میں، نہ خندق میں، یہ اس چیز پر دلالت کرتا ہے کہ ان کے دل کے اندر اسلام کی محبت تھی، اسلام کی طرف میلان تھا، لیکن اپنی خاندانی مجبوریوں کی وجہ سے انہوں نے اس کا اعلان نہیں کیا۔ اور جب مکہ فتح ہو گیا اور ابو سفیان نے بھی اسلام قبول کر لیا تو اس وقت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اپنے اسلام کا اعلان کر دیا اور وہ یوں مسلمان ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جماعت میں آپ کے ساتھ شریک ہو گئے
और आप अलैहिस्सलाम ने भी उनकी रिस्पेक्ट की, उनको इज्जत दी और उनको अपना कातिब मुकर्रर कर दिया। इस्लाम मक्का फतह होने के बाद जो सबसे पहले लड़ाई हुई है जंग हुनैन, उसमें भी मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमानों की तरफ से शरीक हुए हैं, जंग ताइफ में भी शरीक हुए हैं और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही लिखने के लिए मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु को मुकर्रर किया करते थे, वो वही लिखा करते थे। सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा मुझे बुलाया और फरमाया कि जाओ मुआविया को बुलाकर लेके आओ। जब मैं मुआविया को लेकर आया तो आपने मुआविया को वही लिखने का हुक्म दिया। यह बात ही हजरत मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु की फजीलत के लिए काफी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान की वही लिखने के लिए जिस शख्स पर एतमाद कर रहे हैं यकीनी तौर पर वो शख्स दयानतदार है, अमानतदार है। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर एतमाद करते हुए उसको वही लिखने का हुक्म दे रहे हैं। वो आप सल्लम की जिंदगी में वही लिखा करते थे। अगरचे मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को आपकी सोहबत में रहने का मौका थोड़ा मुयस्सर, वक़्त थोड़ा मुयस्सर आया है, लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खानदान की एक तो अपने कुरैश के नसब होने की वजह से, दूसरा सरदार होने की वजह से मक्का फतह होने के बाद भी आप अलैहिस्सलाम ने बहुत अच्छे अंदाज से इनकी हौसला अफजाई की। एक बात तो आप अलैहिस्सलाम ने यह फरमाकर कि जो शख्स अबू सुफियान के घर में दाखिल हो जाएगा उसको अमन है, अबू सुफियान उसकी हौसला अफजाई की। और जंगे हुनैन हुई है तो जंगे हुनैन में जो माल गनीमत आया था उसमें से आप सल्लम ने 100 ऊंट देकर अबू सुफियान जो है उसकी और भी ज्यादा हौसला अफजाई की। और मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु को वही लिखने के साथ साथ जो खतूत आते थे और दीगर ममालिक को लिखे जाते थे वो भी मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के जिम्मे लगाए कि वो नबी अलैहिस्सलाम के राइटर थे, सिर्फ वही लिखने के लिए नहीं बल्कि खतूत लिखने के लिए भी, जो गैर मुसलमों को गैर मुल्कियों को खतूत लिखते थे वो भी मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु लिखते थे, जो कोई खत आते थे वो पढ़कर भी मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु सुनाते थे। मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सही हदीस मुसनद अहमद में मौजूद है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाहुम्मा अल्ली मुआविया तल किताबा वल हिसाबा वकिहिल अजाबा, अल्लाह मुआविया को लिखना पढ़ना सिखा दे और इसको अजाब से बचा। जिस शख्स के लिए जुबान नबूवत से ये दुआ की जा रही हो कि अल्लाह इसको अजाब से बचा, मैं समझता हूं उसकी फजीलत के लिए यही अल्फाज काफी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाहुम्मा जअलहु हादियन महदियन वहदी बिह, अल्लाह मुआविया को हदायत देने वाला बना, हदायत पाने वाला बना और इसके जरिए दूसरे लोगों को हदायत अता फरमा। यह भी मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु की फजीलत के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान काफी है। सही बुखारी के अंदर रवायत है हजरत उम्मे हराम बिनते मिलहान रदी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं, लंबी हदीस है उसमें जो पॉइंट हमारे मौजू के मुतल्लिक है मैं वो जिक्र करता हूं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अव्वल जैशिन मिन उम्मती यग़ज़ून अल-बहर क़द औजबू, मेरी उम्मत का सबसे पहला वो लश्कर जो समुन्दर में दाखिल होकर जिहाद करेगा अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर जन्नत को वाजिब कर दिया। आपने फरमाया अव्वल जैश मिन उम्मति यग़ज़ूना मदीनत कैसर मग़फूर लहुम, सबसे पहला लश्कर फौज मेरी उम्मत की जो कैसर रूम के शहर को कुस्तुनतुनिया को फतह करेगा उस पर हमला आवर होगा, अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी उम्मत के उस लश्कर को भी बख्श दिया है। और इस बात पर तारीख शाहिद है कि सबसे पहले समुंदर पर लड़ाई करने वाले, बहरी बेड़ा तैयार करने वाले और समुंदर पर उतरकर काफरों को नेस्तो नाबूद करने वाले वो सय्यदना मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हो हैं।
कि जिन्होंने सैयदना उस्मान रदी अल्लाह तआला अन्हु के दौर खिलाफत में 32 हिजरी में सबसे पहले बहरी बेड़ा तैयार किया, जंगी जहाज बहरी जहाज जो है वो तैयार किया और रोम की सल्तनत को फतेह करने के लिए सबसे पहले उन्होंने समुन्द्र में बहरी बेड़े उतारे और लड़ाइयां की। और ये भी हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह ने फतल बारी में ये बात जिक्र की है कि जिस लश्कर का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया है कि सबसे पहले कैसर के शहर पर हमला आवर होगा, वो भी सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे में खिलाफत में था। एक में तो है कि ये खुद भी शरीक थे, दूसरी रिवायत में है कि इनका बेटा यजीद, जिसके बारे में ज्यादा बातें की जाती हैं, वो इस लश्कर का अमीर था। यह बाद में है कि वो इस लश्कर में शरीक था और अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से उनके लिए ये अल्फाज जिक्र करवाए कि मग़फूर लहुम, अल्लाह ने उनको बख्श दिया है। मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की फजीलत के लिए ये रवायात ही काफी है। फिर अब आइए जरा मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के अमली किरदार की तरफ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी जिंदगी में फतह मक्का कब हुआ है? 8 हिजरी में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात कब हुई है? 11 हिजरी में। यह तकरीबन 2.5-3 साल का अरसा मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को नबी अलैहिस्सलाम की सोहबत के लिए मुयस्सर आया है। और इसमें मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर जो गजवात हुए हैं उनमें शिरकत की। अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में शाम की तरफ जो लश्कर अबू बकर ने रवाना किए उनमें मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु रवाना हुए हैं और शाम की जंगों में अबू बकर के दौर में मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु ने हिस्सा लिया। अबू बकर के बाद उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु शाम के इन लश्करों में शरीक रहे हैं मुसलमानों के, जिन्होंने शाम में जंगे लड़ी हैं, लड़ाइयां लड़ी हैं। और आपको यह बात भी मालूम होनी चाहिए कि इस मुआविया का एक भाई है, उसका नाम भी यजीद है, यजीद बिन अबी सुफियान। और ये जो यजीद बिन अबी सुफियान है, ये मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु से भी ज्यादा जंगी महारत रखता था और इसकी इन्हीं सलाहियतों के बिना पर उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने दौर में उनको शाम का गवर्नर मुकर्रर किया था। 18 हिजरी में जो ताउन की बीमारी फैली है, उस ताउन की बीमारी में ये यजीद बिन अबी सुफियान, जो कि मुआविया का बड़ा भाई है, ये शहीद हो गए इस बीमारी का शिकार होकर। तो सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने 18 हिजरी में मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को शाम का गवर्नर मुकर्रर कर दिया। यूं ये मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो 18 हिजरी से शाम के गवर्नर मुकर्रर हुए हैं। और फिर उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में हजरत उस्मान ने उनकी सलाहियतों को देकर पूरा मुल्क शाम जो है, उमर फारूक के दौर में दमिश्क और कुछ दूसरा इलाका था, उस्मान रदी अल्लाह तआला ने उर्दन फलस्तीन जो बाकी इलाके थे मुल्क शाम के, वो सारे इनकी गवर्नरी में दे दिए। और इस तरह 18 हिजरी से लेकर 41 हिजरी तक तकरीबन 20-22 साल तक जो है मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु इस मुल्क शाम का जो इलाका है इसके गवर्नर रहे हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु को बड़ी सलाहियतें दी थी, जहानत और फतानत, फहम और फरासत में बड़े माहिर थे। इनकी जहानत का एक दो वाक्य मैं आपके सामने जिक्र करता हूं जिससे इनकी सलाहियतों का अंदाजा होता है। सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने दौरे हुकूमत में शाम का दौरा किया और उस वक्त गवर्नर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु थे। जब वो शाम के इलाके में पहुंचे हैं तो मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उमर फारूक का इस्तकबाल करने के लिए अपनी फौज, अपना लश्कर, घोड़े, ऊंट खूब तैयार करके एक जुलूस की शक्ल में उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु का इस्तकबाल करने के लिए पहुंचे हैं। और उमर फारूक के तबीयत का, मिजाज का आपको पता है कि वो सादा आदमी थे, इन तकल्लुफात को वो पसंद नहीं करते थे। वो तो जब शाम फतह हुआ है उसकी चाबियां लेने के लिए भी गए हैं तो उस वक्त भी उन्होंने वो कमीज कुर्ता पहना हुआ था जिस पर पेवंद लगे हुए थे और वो जिस गुलाम के साथ सफर कर रहे थे
सवारी पर उसके बैठने की बारी थी तो उसने कहा था जब बारी आपकी है तो सवारी पर आप ही बैठेंगे। अमीरुल मोमिनीन जो है उमर की बारी पैदल चलने की नकेल पकड़ने की है तो वो नकेल पकड़कर ही चलेगा। ये उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु का मिजाज था। जब उन्होंने मुआविया को देखा कि मुआविया इस तरह पूरा लाओ लश्कर और पूरे जुलूस की शक्ल में मेरे इस्तकबाल के लिए आए हैं तो देखकर कहने लगे हाजा वल्लाह किसरा अल अरब, अल्लाह की कसम यह तो अरब का किसरा लगता है। इस बात को पसंद नहीं किया उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने। और मुआविया जो है वो मौका शनास थे, फौरी तौर पर देख गए और अपनी जहानत से जवाब दिया अमीरुल मोमिनीन आपको मेरा यह अमल अगरचे अच्छा नहीं लगा लेकिन इसके पीछे एक रीजन है, एक वजह है, मैं आपको बता देता हूं। हम जिस इलाके में हैं यहां से हमारा दुश्मन जो है वो हमारे करीब है और दुश्मन के जासूस जो हैं वो यहां बहुत हैं। अगर हम अपनी उसी पिस्ता हालत में आपके सामने आपके इस्तकबाल के लिए आते तो यकीनी तौर पर हमारा दुश्मन जो है वो ये अंदाजा लगाता कि ये कमजोर है। हम आपके इस्तकबाल के लिए जो ये पूरा लौ लश्कर फौज लेकर आए हैं ये इस वजह से लेकर आए हैं ताकि हमारे दुश्मन पर ये धाक बैठ जाए कि हम कमजोर नहीं हैं, हमारे पास किसी चीज की कमी नहीं है, हमारी फौज स्ट्रांग है, हमारे पास हर तरह के जराए असबाब मौजूद हैं। इस वजह से जो है वो मैं आपके पास इस जोश के साथ, इस जज्बे के साथ, इस जुलूस के साथ आया हूं। अगर आप इसको पसंद नहीं करते तो मैं आइंदा ऐसा नहीं करता। अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक रदी अल्लाह ताला उन्होंने अमीर मुआविया का जब ये जवाब सुना कहने लगे अगर वाकई तौर पर हकीकत हाल ऐसे ही है जैसे आप कह रहे हैं तो फिर ठीक है, और अगर ऐसा नहीं भी है तो फिर फाइन्नहु लखिदअतु अदीबिन, ये एक अदीब का धोखा है कि जिसने अपने आप को सेव करने के लिए, बचाने के लिए मुझे सेटिस्फाई कर दिया, मुझे मुतमइन कर दिया है। फरमाया अमीरुल मोमिनीन क्या हुक्म है मेरे लिए, अगर आप चाहते तो मैं इंदा ऐसा नहीं करता। उमर फारूक फरमाते हैं ला आमुरुका वाला अनहाक, ना मैं तुझे मना करता हूं और ना मैं तुझे इस चीज का हुक्म देता हूं, हालात के मुताबिक तो जो कदम उठाता है जो मुनासिब समझता है ठीक है। ये मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की फहम और फरासत, उनकी जहानत थी। शाह रूम ने खत लिखा मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ और चंद सवालात पूछे। जब मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु ये शाम को फतेह कर रहे थे, इस इलाके को फतेह कर रहे थे तो जो कैसर था शाम का, रूम का जो बादशाह था, उसने मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु का इम्तिहान लेने के लिए, इनकी जहानत को चेक करने के लिए कुछ सवालात लिखकर भेजे कि मुझे इन सवालात के जवाब दो। उनमें पहला सवाल यह था वो कौन सी चीज है कि जिससे हर चीज है और वो कौन सी चीज है कि जो कुछ भी नहीं है, ला शैया। मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु ने इसका जवाब कुरान करीम की आयत से दिया वजअलना मिनल माई कुल्ल शयइन हय्यिन, हमने हर जिंदा चीज को जो है वह पानी से पैदा किया है, हर चीज पानी से है और ला शैया ये दुनिया है, ये कुछ भी नहीं है, ला शैया ये कुछ भी नहीं है, ये खत्म होने वाली है, दुनिया फना हो जाए कुछ भी नहीं होगा। जो आदमी फौत हो जाता है उसके पास दुनिया में जितना कुछ भी हो, फौत हुआ तो ला शैया ये दुनिया उसके लिए कुछ भी नहीं है। फरमाया चार चीजें ऐसी हैं उनमें रूह तो है लेकिन ना वो मादर रहम में रही है और ना ही बाप की पीठ से पैदा हुई हैं, वो कौन सी चार चीजें हैं। मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया उनमें सबसे पहले आदम अलैहि सलातो वस्सलाम है कि आदम अलैहि सलातो वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा किया है, वो बाप के पीठ से या मां के रहम से पैदा नहीं हुए। इसी तरह अम्मा हव्वा है, उनको अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत से आदम अलैहि सलातो वस्सलाम की पसली से पैदा किया है, ना वो बाप की पीठ से ना ही मां के रहम में रहे हैं, उनमें रूह। और तीसरा साले अलैहि सलातो वस्सलाम की ऊंटनी कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने पहाड़ों से निकाला था, वो किसी ऊंटनी से जन्म नहीं दिया था, पहाड़ों से निकली थी, उसके अंदर रूह थी, ये रूह इसमें थी लेकिन
इसके रूह इसका जिस्म ना मदरे रहम में रहा ना बाप की पीठ में रहा। और चौथा इस्माईल अलैहिस्सलाम की जगह पर जिबा होने वाला वो मेंढा था जिसको सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कुर्बान किया था, और ये मेंढा भी अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत से भेजा था, ना ये किसी माँ के रहम में रहा ना बाप की पीठ से हुआ। तो ये चार चीजें हैं जिनमें रूह है लेकिन इनका माँ बाप के एतबार से जो है ना माँ के रहम में थे ना बाप के रहम पीठ में थे। तीसरा सवाल आम सवाल था, इतना अहम नहीं था, लेकिन चूंकि हमारे नजदीक वो एक आम बात है इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने या कौन है कि जो बगैर बाप के पैदा हुआ है, बगैर बाप के। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम जवाब दिया, और जो बगैर माँ के पैदा हुआ सैयदना आदम अलैहिस्सलाम है। और इसी तरह पांचवा सवाल उनका यह था, ये कौसे कजा जो है ये किस चीज की अलामत है? कौसे कजा समझते हैं, क्या कहते हैं इंग्लिश में, रैम्बो। जब बारिश होती है तो उसके बाद आसमान पर जो वो सात रंगी कमान बनती है उसको कौसे कजा कहते हैं। ये कौसे कजा किस चीज के नतीजे में है, ये क्या है? साइंसदान तो इसको कहते हैं कि ये पानी के कतरे होते हैं जो सूरज की शाओं के सामने आते हैं, इस वजह से इसके ये कलर ये रंग जो है वो नमूदार होते हैं। मुआविया रदी अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि ये अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से लोगों के लिए गरकाब से अमान की अलामत है। बारिश रुक गई है, ये अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से एक अमान है कि अब जो है वो लोग गर्क नहीं होंगे। ये जवाब दिया अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु ने। फरमाया कौन सा दरख्त ऐसा है कि जो बगैर पानी के उगता है, बगैर पानी के उगा है, पानी नहीं देना पड़ा उसको। फरमाया वो यकतीन का दरख्त है, यकतीन का दरख्त। वअंबतना अलैहि शजरतम मिन यकतीन। यूनुस अलैहिस्सलाम को जब मछली ने उगला था, बाहर निकाला था, तो अल्लाह तबारक व ताला ने वहां पर साहिल के किनारे एक कद्दू की यकतीन कद्दू की बेल उगा दी थी जिसने उन पर साया किया था। ये बगैर पानी के ये दरख्त ये पौधा जो है वो बेल उगी थी। फरमाया कि ये बगैर पानी के दरख्त। फरमाया एक चीज ऐसी है सांस लेती है लेकिन रूह नहीं है उसके अंदर। और अमूमी तौर पर तो हर वो चीज जो जी रूह है वो सांस लेती है, लेकिन वो ऐसी कौन सी चीज है कि जो सांस लेती है लेकिन उसके अंदर रूह नहीं है? मुआविया रदी अल्लाह ताला ने कुरान करीम की इस आयत से जवाब दिया, वसुबहिदा तनफस। सूरह तकवीर में है कि सुबह की कसम के जब वो सांस लेती है, सुबह जब नमूदार होती है तो अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि सुबह जब रात से अलहदा होती है, सुबह होती है तो सुबह सांस लेती है, और अब सुबह में कोई रूह तो नहीं है। कुरान करीम की आयत से जवाब दिया और फरमाया फिर इसी तरह आज गुज़श्ता कल आइंदा कल इसकी क्या हकीकत है? मुआविया रदी अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि आज अमल है, गुज़श्ता कल इबरत है, मिसाल है, और आइंदा कल वो बदला है, मौत है, और फिर उसके बाद आरजुएं रह जाती हैं। और कैसरे रूम जो है अमीर मुआविया के इन सवालों के जवाबात सुनकर बहुत ज्यादा मुतासर हुआ। तो ये जहानत अल्लाह तबारक व ताला ने मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हो को दे रखी थी। तो मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हो जिनका तारफ मैंने आपके सामने पेश किया है, इनका दौर जो दौरे खिलाफत है वो 41 हिजरी से शुरू होकर 60 हिजरी तक है, जिसमें दो चीजें हम इंशाल्लाह आइंदा जिक्र करेंगे, एक फतुहात और दूसरा मुल्की निजाम। क्योंकि ये मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु का जो दौर है ये वो दौर है कि जिसमें इस्लामी फतुहात में 22 लाख मुरब्बा मील का इजाफा हुआ है।
आप अमूमी तौर पर सुनते ना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, वो इस्लाम के हुक्मरान थे जिन्होंने 22.5 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत की है। और इसके बाद उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में अमीर मुआविया और दीगर जो कमांडर थे इन्होंने फतवाहात को फैलाया और 44 लाख मुरब्बा मील तक मुसलमानों की हुकूमत फैल गई थी। और उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बाद ये जो अलमनाक वाक्या पेश आया सैयदना अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में, के मुसलमान आपस में मुड़ भीड़ होते रहे। अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का दौर ऐसा था कि जो बाहर की इस्लामी फतुहात थी ये स्टॉप होगी, रुक गई, क्योंकि मुसलमान आपस में खाना जंगी का शिकार हो गए। बल्कि जब अमीर मुआविया खलीफा बने हैं उस वक्त तो बहुत सारे लोग अमीर हजरत अली की शहादत के बाद बागी हो गए थे। कई सल्तनतें, कई इलाके, उनमें काफर दोबारा जो है वो कब्जे कर रहे थे। और अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु है जिन्होंने दोबारा आकर इस बगावत का इस्तेसाल किया, इसको खत्म किया और मुसलमानों की फतुहात को फैलाया, और इतना ज्यादा फैलाया कि जब अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल हुआ है उस वक्त मुसलमानों की हुकूमत 64 लाख मुरब्बा मील के इलाके पर थी, जो तकरीबन आधी दुनिया बनती है। तो इंशाल्लाह इन फतुहात का और जो मुल्की निज़ाम के अंदर उन्होंने इस्तिलाहात की और जो उनके फलाही कारनामे हैं उनका आइंदा तज़किरा होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इस्लाम के इन हीरोज के साथ मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए और हमारे दिलों के अंदर इनके बारे में जो कि गलत फहमियाँ हैं अल्लाह पाक हमें उसका इजाला करने की तौफीक अता फरमाए।